जब आप नाम बदल देते हैं ना, फैजाबाद का नाम अयोध्या, इलाहाबाद का नाम प्रयागराज, अब लोगों को लगता है कि उनके नाम न बदल दें। देखिए, जो हमारी पौराणिक पहचान थी, हर व्यक्ति जानता है। कोई बोलेगा राम जन्मभूमि कहाँ है, तो लोग ये तो नहीं कहेंगे फैजाबाद में है। राम का जन्म अयोध्या में हुआ था। जिले का नाम भी अयोध्या ही होना चाहिए, फैजाबाद में।